हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके भी वन प्लस फ़ोन पे किसी से आप कॉल पे बात कर रहे हैं तो सामने वाले की आवाज़ ही नहीं आ रही है। ऐसा आपके भी वन प्लस फ़ोन में प्रॉब्लम आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में हम आपको ए टू जेड जानकारी देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने वन प्लस की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ऐप्स का ऑप्शन ढूंढ लेना है। ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे मैनेज ऐप या फिर ऐप लिस्ट या फिर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन आएगा। तो सिंपली आपको उसी पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सारे फ़ोन की ऐप देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपने कॉल डायलर ऐप को ढूंढ लेना है। जिससे भी आप कॉल करते हैं उस ऐप को आपको यहाँ पे ढूंढ लेना है। तो चलिए मैं अपना वो ऐप ढूंढ लेता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरा फ़ोन वाला ऐप यहाँ पे है। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले तो फोर्स स्टॉप का ऑप्शन आएगा। इस पर आपको क्लिक करके देन यहाँ पे आपको ओके कर देना है। इतना करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्टोरेज एंड कैचेस का ऑप्शन आएगा थर्ड नंबर पे। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लियर कैचेस सबसे पहले तो कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लियर स्टोरेज या फिर आपके फ़ोन में क्लियर ऑल डाटा देखने को मिलता होगा। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना करने से फ्रेंड्स, आपके फ़ोन से कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। इतना काम कर लीजिएगा अपने वन प्लस फ़ोन में। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको पूरा बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, फोन की होम सेटिंग पे आ जाना है। देन यहाँ पे आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखना है। रखने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको 4 ऑप्शंस खुल के आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीस्टार्ट या फिर रीबूट का। तो सिंपली आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट या फिर रीबूट कर देना है। इतना करने के बाद फ्रेंड्स, अगर आपके वन प्लस फ़ोन पे किसी पे कॉल से बात करते समय सामने वाले का को आवाज़ नहीं आ रहा था तो प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।